जैसे वो एक हकीम साहब थे, हर एक को कीड़ों की दवा देते थे। वो जो भी आता ना हकीम साहब, भाई कीड़ों की दवा, पेट में दर्द है कीड़ों की दवा, हर एक को क्या दे रहे हैं, कीड़ों की दवा। एक दिन एक आदमी दरख्त पे चढ़ा, नीचे गिर गया, हड्डी टूट गई। हकीम साहब के पास लेकर हकीम साहब ने कीड़ों की दवा दी। लोग कहते हैं यार इसका कीड़ों से क्या ताल्लुक है, हड्डी टूटी है। हकीम साहब ने कहा कीड़ा था तभी तो चढ़ा था दरख्त पे। ये आइंदा के लिए दी है, ताकि आइंदा ऐसी हरकत, एक हड्डी तो टूट गई है दूसरी तो सलामत रहे ना।